दोस्तों, हम सबकी बेस्ट फ्रेंड होते हैं और इस बंदे के भी बेस्ट फ्रेंड है जो कि लड़की है। हर तरह से इसको सपोर्ट करती है, खाने में, पीने में, जो भी है सब कुछ इसको सब सपोर्ट करती है और उसको हमेशा खुश रखती है और ये थैंक यू बोलता है। अब इसको थक लग गया तो इसके लिए चेयर ला दिया और इसको ठंड लग गया तो इसके लिए चादर ला दिया और ये भी काम पूरा हो गया तो अभी इसको पलंग में सोने बोला। ओके दोस्तों, अगर आप बजरंगबली को पसंद करते हो तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो।